खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। वाहेगुरु। वाहेगुरु साहिब जी। वाहेगुरु। वाहगुरु साहिब जीओ। कन हर बूंद बसौर मावल कुसुम बसंत गणत ना आवै रव सस किरण उदर सागर कौ गंग तरंग अंत को पावै रुद्र ध्यान ज्ञान सतगुर कै कब जन पल उनह जोगावै पल्ले अमरदास गुण तेरे तेरी उपमा तुहे बनया वै दत दात रखी हाथ अपना जिस पावै तिस दे नानक नाम रते सुख पाया दरगह जापै से गुर बिन घोर अंधार गुरु बिन समझ न आवै गुर बिन सुरत न सिद्ध गुरु बिन मुक्त न पावै गुर कर सच बिचार गुरु कर रे मन मेरा गुर कर शब्द सपुन अगन कट सब तेरा गुर नैन बैन गुर गुर कर हो गुरु सत कब नल कह जिन गुरु न देखियो न कियो ते अके अथ संसार मह बाणी गुरु गुरु है बाणी विच बाणी अमृत सारे गुर बाणी कह सेवक जन मन पर तख गुरु निस्तार साहिब सतगुरु राजान राज पानन पावन देवान देव उपम महान श्री गुरु ग्रंथ साहिब महाराज जी दी पावन हजूरी अंदर सुभायमान गुरु प्यारे सत्संगी जनों अमृत वेले दे दीवाना दी आप हाजिरी भर रहे हो। बड़े प्रेम भावना दे नाल आप जी ने भाई साहब जी पासों आसा की वार दा कीर्तन सरवण कीता है। आसा की वार दी आरंभता ही
ਗੁਰੂ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਤੋਂ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਤੋਂ ਹੈ। ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਸਮੇਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਨੀਅਤ ਨੇ ਜੋ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਬਾਣੀ ਆਖਦੀ ਹੈ। ਇੱਕ ਗੱਲ ਮੌਤ ਸਮੇਂ ਦੇ ਨਾਲ ਨੀਅਤ ਹੈ ਅਤੇ ਦੂਸਰਾ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੀ ਬੰਦਗੀ ਸਮੇਂ ਦੇ ਨਾਲ ਨੀਅਤ ਹੈ। ਇਹਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੋਏਗਾ? ਇਹਦਾ ਭਾਵ ਇਹ ਕਿ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਦੀ ਅਸੀਂ ਮਰਨਾ ਨਹੀਂ। ਮਰਨ ਲਿਖਾਏ ਮੰਡਲ ਮਹਿ ਆਏ, ਅਤੇ ਭੱਲੇ ਅਮਰਦਾਸ ਗੁਣ ਤੇਰੇ, ਤੇਰੀ ਉਪਮਾ ਤੋਹੇ ਬਣਿਆ ਵੈ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਦੇ ਜੀਵਨ ਤੋਂ ਇਹ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਉਹ ਸਮਾਂ ਵੀ ਸਾਡੇ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ, ਜਿਸ ਸਮੇਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਰੱਬ ਦੀ ਸਾਰੀ ਅਰਾਧਨਾ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਬਤੀਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ। ਪਰ ਜਦ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਸਮਾਂ ਆਉਂਦਾ ਜਿਸ ਸਮੇਂ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਸਿਮਰਨ ਵਿੱਚ ਮਨ ਜੋੜ ਕੇ ਆਤਮਕ ਭਾਵ ਹਿਰਦੇ ਦੀ ਬੰਦਗੀ ਦੇ ਨਾਲ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨਾਲ ਜੁੜਦੇ ਹਾਂ, ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਨਹੀਂ। ਜੇ ਅਸੀਂ ਕਹੀਏ ਕਿ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਆਪਣੀ ਹੁਜਤ ਨਾਲ ਕਰ ਲਈਏ, ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਨੀਅਤ ਨੇ, ਨਾ ਮਰਨਾ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਹੈ ਅਤੇ ਨਾ ਰੱਬ ਦੀ ਬੰਦਗੀ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਹਿ ਲਈਏ, ਨਾ ਸਰੀਰਕ ਮੌਤ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੋਏਗੀ ਅਤੇ ਨਾ ਮਨ ਦਾ ਮਰਨਾ ਗੁਰੂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਇਹ ਨੀਅਤ ਨੇ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਦੇ ਪਾਵਨ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਦਿਹਾੜੇ ਦੀਆਂ ਆਪ ਸਭ ਨੂੰ ਬੇਅੰਤ ਮੁਬਾਰਕਾਂ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਸੁਭਾਗ ਬਖਸ਼ਿਆ ਆਪ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨ ਦਾ। ਆਪ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਪਾਵਨ ਦੀਵਾਨ ਲਗਾਤਾਰ ਸਰਵਣ ਕਰ ਰਹੇ ਸੋ, ਮੇਰੇ ਅਭਾਗ ਸਨ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਆਪ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਿਆ ਮੈਂ। ਆਓ ਜੀ, ਅੱਜ ਆਪ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਦੀਦਾਰ, ਭੱਲੇ ਅਮਰਦਾਸ ਗੁਣ ਤੇਰੇ, ਤੇਰੀ ਉਪਮਾ ਤੋਹੇ ਬਣਿਆ ਵੈ, ਆਪ ਸੰਗਤਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰ ਸਕੀਏ। ਆਪ ਬਖਸ਼ੋ ਅਸੀਸ, ਕੋਈ ਵੀ ਰਸਨਾ ਵਾਂਝੀ ਨਾ ਰਹੇ, ਗੱਜ ਕੇ ਗੁਰੂ ਬਖਸ਼ੀ ਪਤੇ ਸਾਂਝੀ ਕਰੋ। ਆਖੋ ਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਭਲੋ ਪੁਹਾਰ ਤੇਜੋ ਤਨਾ, ਨ੍ਰਿਪਤ ਨਾਥ ਨਾਨਕ ਬਰ। ਭੱਟ ਸਾਹਿਬਾਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਤੁਕ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਲਈ ਵਰਤੀ ਹੈ। ਇੱਕੋ ਤੁਕ ਭੱਟ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਇਹ ਵਾਲੀ ਇਉਂ ਪ੍ਰਤੀਤ ਹੁੰਦਾ ਜਿਵੇਂ ਗਾਗਰ ਵਿੱਚ ਸਾਗਰ ਹੈ। ਇਹ ਇੱਕੋ ਤੁਕ ਇਉਂ ਪ੍ਰਤੀਤ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਿੰਨੇ ਵੱਡੇ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਵਿਦਵਾਨ ਸੱਜਣ ਨਰਪਤ ਨਾਥ, ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਕਿ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਤਨਾੜ ਅਖਵਾਉਣ ਵਾਲੇ ਵੀ ਜਿੰਨੇ ਮਰਜ਼ੀ ਯਤਨ ਕਰ ਲੈਣ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਦੀ ਸ਼ੋਭਾ ਅਤੇ ਉਪਮਾ ਨੂੰ ਜਾਣਨ ਵਾਸਤੇ, ਭੱਟ ਸਾਹਿਬਾਨ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ। ਇਹ ਬਚਨ ਹੈ ਭਲੋ, ਭਲੋ ਦਾ ਮਤਲਬ ਭੱਲਿਆਂ ਦੀ ਕੁਲ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਪੂਹਾਰ ਭੂ ਕਹਿੰਦੇ ਰਾਜਾ ਨੂੰ, ਭੂਪਤ ਲਫਜ਼ ਤੋਂ ਪੂਹਾਰ ਆਇਆ। ਪੂਹਾਰ ਦਾ ਮਤਲਬ ਰਾਜਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਰਾਜਾ, ਕਿ ਉਹ ਰਾਜਾ ਜਿਹੜਾ ਸਭ ਤੋਂ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਹੈ, ਰਾਜਿਆਂ ਦਾ ਵੀ ਰਾਜਾ। ਤੇਜੋ ਤਨਾ, ਤਨਾ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ। ਤੇਜ ਭਾਣ ਜੀ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾ ਧਰਤੀ ਭਈ ਹਰਿਆਵਲੀ, ਜਿੱਥੇ ਮੇਰਾ ਸਤਿਗੁਰ ਬੈਠਾ ਆਏ। ਕਹਿੰਦੇ ਭੱਲਿਆਂ ਦੀ ਕੁਲ ਦਾ ਭੂਹਾਰ ਹੈ, ਭਾਵ ਰਾਜਿਆਂ ਦਾ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਰਾਜਾ। ਤੇਜੋ ਤਨਾ, ਤੇਜ ਭਾਣ ਜੀ ਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋਏ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨ੍ਰਿਪਤ ਨਾਥ, ਨ੍ਰਿਪਤ ਵੀ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਬਾਦਸ਼ਾਹਾਂ ਨੂੰ, ਕਿ ਨਰਪਤਾਂ ਦੇ ਨਰਪਤ, ਅਤੇ ਨਾਥ ਦਾ ਮਤਲਬ ਵੱਡੇ ਵੱਡਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਵੱਡਾ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲੇ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਆਖੀਏ ਨਾ, ਭੱਟ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਅਗਲਾ ਬੰਦਾ ਨਰਪਤ ਹੈ, ਰਾਜਾ ਹੈ, ਪਰ ਉਹਨੂੰ ਪੁੱਛੀਏ ਤੈਨੂੰ ਰਾਜਾ ਕਿਹਨੇ ਬਣਾਇਆ? ਕੋਈ ਤਾਂ ਹੋਏਗਾ ਤੈਨੂੰ ਰਾਜਾ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਾ, ਉਹ ਕਹੇਗਾ ਮੇਰੇ ਬਾਪ ਨੇ ਬਣਾਇਆ, ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਨੇ ਬਣਾਇਆ,
मेरे दादे ने बनाया, जां मैं अपने बजुर्गों की गद्दी खो के बैठा, जां मैं अपने बल नाल बैठा। पर सच ये है, पट साहिब जी कहिंदे निरपत नाथ वड्डे वड्डे राजियां नूं भी राजा बनाउण वाला जे इस धरती ते कौन है? नानक बर। गुरु नानक साहब महाराज जी दी बर दा मतलब बख्शिश हासिल कीते होए धन गुरु अमरदास जी। इको तुक विच एडी वड्डी बख्शिश कीती, जिस बख्शिश नूं सारी उम्र भी विचार दे रही है, क्योंकि मनुखी सुभा है वड्डी दौलत वड्डी पदवी वड्डी कुर्सी दे प्रभाव नूं कबूल के अपने आप नूं निताणा ते निमाणा जताउणा कि असीं ते कुछ भी नहीं हाँ। पर धन गुरु अमरदास जी दे बाबत दस्या पट साहिब जी ने कि वड्डे वड्डे राजे भी भूपत भी पदवियां ते बैठण वाले भी, एक गल याद रखियो गुरु के सिखो, वड्डे वड्डे दुनिया दे राजे गद्दी ते बैठण वाले आ के चले जाणगे, जे उन्हां दी उस्तत सवेले गाओगे उन्हां दे गाउंदे रहोगे ते हथ कख भी नहीं लगेगा, निराशता लगेगी, उन्हां दे अवगुण तुहाडे विच आउणगे। पर राजियां नूं राजा बनाउण वाला भले अमरदास गुण तेरे दे गुण गाओ की होएगा? ये बड़ी वड्डी बख्शिश कीती। गुर अमरदास परसी है, ये बचन है, कहिंदे पोहप पातक बिनास है, कहिंदे जे गुरु अमरदास जी नूं धन आखोगे उन्हां दा शब्द मन विच परसोगे। हुण परसना की है? परसना है गुरु दे शब्द दा सिमरन। थोड़ा जा इनू इतिहासक लड़ी दे विच जोड़ांगे परोवांगे ते फिर सोहना लगेगा, समझ आएगा। बचन है सा धरती पई हरियावली जिथै मेरा सतगुर। पर ये बचन दोनों भुलने नहीं, पहला बचन ये अज नहीं भुलना कथा दे विच के भलो पुहार तेजो तना निरपत नाथ नानक बर। इस तुक दी आरंभता होंदी है भलियां दी कुल दे विच ते अंत होंदा है नानक बर, गुरु नानक जी दी बख्शिश दे नाल। हुण ये बख्शिश कित्थों आई? सतगुरु गुरु अमरदास जी दे बाबत ये बचन जिहड़ी बाणी दे विच पट साहिबाना ने वरते ने कि गुरु अमरदास परसिया पहुप पातक बिनास है, गुर अमरदास परसिया सिद्ध साधक आसास है, गुर अमरदास परसिया ध्यान लईए पहु मुक है। ये की बचन ने? इन्हां बचना दी कीमत इस धरती ते वड्डे वड्डे भूपत कट्ठे हो के भी नहीं दे सकते। ए इन्ने महंगे बचन ने, ए इन्ने डूंगे बचन ने। पर गल ओह है, ना समय तो पहला शरीर का मरना हुंदा है ते ना समय तो पहला मन का मरना हुंदा है। पट साहिब जी कहिंदे है कि गुरु अमरदास जी की ये बख्शिश भी वो मन विच वस वरतेगी, जिदे जीवन दे विच ओह कदी सुलखणी घड़ी वह समा आएगा जिस समय दे विच ओ गुरु नूं पूर्ण रूप दे विच समर्पित होएगा, समर्पित होएगा। ते ओ धरती धन है जिस धरती ते भले अमरदास गुण तेरे गुरु अमरदास जी दी आमद हुई। सा धरती पई हरियावली जिथै मेरा सतगुर बैठा आए। देखो संगत जी, कदी भी दास दे मन च ये नहीं हुंदा कि बाणी दी तुक पढ़ के कोई विद्वता दा प्रगटावा करना है। सिर्फ गुरु साहब जाणदे ये भाव हुंदा है कि ये बाणी की कथा दास लई भी सिमरन बन जाए तो आप संगतां लई भी सिमरन बन जाए, बस सिमरन हो जाए, क्योंकि बाणी तो बिना सिमरन नहीं हो सकता। तो संगत दे विच जे भाव सिमरन विच बैठीए तो जे रब भी कहे ना कि इहनू मेरे दर तो चक के परां सट्टो, पर जे संगत विच आ के गुरु की बख्शिश हो जाए तो गुरु जद मोर ला दे फिर रब भी उस बंदे दी पतित अवस्था नूं मोड़ नहीं सकदा। वो रब भी कहिंदा है कि हाँ जी गुरु ने कहता है फिर मैं भी इनू अपने दर ते कबूल करांगा। ये गुरु दी बड़ी वड्डी बख्शिश है। गुरबिन घोर अंधार गुरु बिन, जां असी बचन आसा की वार दा जे सौ चंदा उगवह सूरज चढ़े हज़ार एते चानण होंदियां गुरबिन घोर अंधार। बासरके दी ओ पावन धरती
जिहड़ी बिल्कुल छाटा साहब ते सन साहब दे विचकार है। गुरद्वारा सन साहब धन गुरु अमरदास महाराज जी का जद्दी पिंड है। इउं समझिए कि वह जद्दी थां सारी दी सारी बाबा अमरदास जी दे जीवन उन्हां दे बचपन उन्हां दी आमद वाली थां है। तेज भान जी व्यापारियां विच्चों व्यापारी ने, घर विच कोई गरीबी नहीं है ना तोटा है, बेशुमार धन दौलत ते सुख साधन तेज भान जी दे घर विच मौजूद ने। उन्हां दे घर पुत्र दी आमद हुंदी है ते पुत्र दा नाम अमरदास जिहड़ा है वह पुरातन ही सानू पता है कि रखिया जांदा है। ते जिस वेले सा धरती पई हरियावली जिथे मेरा सतगुर बैठा आए से जंत पए हरियावले जिनी मेरा सतगुर देखिया जाए। धन धन पिता धन धन कुल धन धन सो जननी जिन गुरु जनिया माए। हुण पिता तेज भान जी, क्योंकि जे भाई गुरदास जी का जिक्र असी पढ़ीए तो भाई गुरदास जी इस गल नूं अपने बचना विच अपनी वारां विच मोर ला के आखदे ने कि फेर वसाया गोविंदवाल अचरज खेलना लखया जाए दात जोत खसमै वड्याई। ये बचन भाई गुरदास जी ने गुरु अमरदास जी के चरणा दे विच नमन करदे आख्या, क्योंकि सतगुरु गुरु अमरदास जी दे सीधे रूप दे विच कहीए कि भरा दे पुत्र ने भाई गुरदास जी जिन्हों असी कहिंदे आ भतीजे। जे असी कहीए कि गुरु अमरदास जी की बख्शिश का कोई प्रतख प्रमाण दिखाओ, जिस प्रतख प्रमाण नूं ओ बख्शिश मिली है जिहड़ी किसी होर नूं ना मिली होए, फिर एक नाम कदी अपने जीवन विच ना भुल्यो। सिख जगत दे वेद विद्या विदास वेद व्यास भाई साहब भाई गुरदास जी, जे भाई गुरदास जी दे जीवन विच रब्बी रंग दी कोई किणक पाउण वाला है ते कोई होर ओ नहीं है, वह सिर्फ गुरु अमरदास जी ने। क्योंकि वह जंत भले ने जिन्हां ने दीदार किए, इको एक तुक होने लई है सा धरती पई हरियावली जिथे मेरा सतगुर बैठा आए। अज भी बस सरके की वह धरती, भावें वह सन साहब है, गुरु अमरदास जी का पावन प्रकाश स्थान है, उत्थे जाके गुरु के सिखो चोकड़े लाओ, गुरु गुरु जरूर जपो। वह धन है धरती, उस धरती ते कदी भी शंका नाल ना जाओ, कभी भी मन के अंदर के चुंझ ज्ञानता वाले पक्ष तो ना जाओ जी ये की है जी सन क्यों है इस तरह, नहीं। वो धरती धन है, बाबा अमरदास जी की बख्शिशा उत्थे वरत रही ने। से जंत पए हरियावले, हजे तो एक भाई गुरदास जी का जिक्र किया है, सिर्फ एक भाई गुरदास जी का। चार धन गुरु अमरदास महाराज जी के घर औलाद ने, मोहन मोरी दानी ते भानी। हुण बाबा मोहन जी का जिक्र गुरु ग्रंथ साहब जी की बाणी दे विच आया, मोहरी पुत सनमुख, मोहरी पुत का जिक्र आया, मोहरी पुत सनमुख होआ। ये क्यों होआ? क्योंकि से जंत पए हरियावले। बीबी भानी नूं सिख जगत विच कदी भी गुरु का सिख नहीं विसार सकदा। क्यों? धन गुरु रामदास महाराज जी की झोली बख्शिशा जिहड़ियां पईयां ने, एक तो गुरु अमरदास जी तो गुरसिखी की दात, गुरु ग्रंथ साहब जी की ए भाव गुरु नानक साहब जी की जोत की दात, तो दूसरी दात गुरु अमरदास जी ने भाई जेठा जी की झोली पाई, वह भानी है। तो भानी कोल तीन पप्पे सन, कल मैं इतिहास पढ़ रहा से, जे गुरु अमरदास जी ने से जंत पए हरियावले किहड़े पब्बे दिते ने? पहला पब्बा दिता है भला, कि भानी सदा ही भला भला आखना है, जिन्हों गुरु अर्जुन साहब महाराज जी का बचन चेते करिए, भला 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 तेरा रूप जपो जी, भला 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 तेरा रूप अत सुंदर अपार अनु। दूसरा पब्बा दस्या भानी जी नूं कि भाणा मनना है, किहड़ा भाणा? तेरा किया मीठा लागे हर नाम पदारथ। ते तीसरा पब्बा गया भुली, जो कुछ संसार दे विच उच्चा नीवा वरत जाए उनू कदी ना दोराई, किसी दे मूँह ते ना आखी कि ए तू कीता सी उनू भुल जाई।
जिन्ना भुलेंगी उन्ना तेरे जीवन के अंदर सबर संतोख वाली कणी सबर संतोख का कमल फुल प्रगट होएगा, कोमल हिरदा प्रगट होएगा। से जंत भए हरियावले जिनी मेरा सतगुर देखिया जाए, धन धन पिता धन धन कुल। हुण भलियां दी कुल दा जिक्र ते गुरु ग्रंथ साहिब जी दे विच बेअंत आया, पर कल्ला जे बार भलियां दी कुल दे उत्ते असी माण ते दावा करी जाइए फिर बाणी दे बचना तो बाहर हो जांगे। गुरु ग्रंथ साहिब जी दी बाणी च भट साहिबाना ने कुल दे उत्ते मोहर ला के आख्या, प्यो दादे जेविया पोता परवान, जे ये कुल है तो कुल धन गुरु नानक साहब जी की है। जे कुल दे विच इत्थे जाना हुंदा फिर गुरु अंगद साहब जी दे असी दातू ते दासू नू क्यों नहीं आख्या कुल दा। जे कुल च जाना हुंदा लक्ष्मी चंद ते श्री चंद लक्ष्मी दास भी ने, जे कुल ते जाना हुंदा मोहन ते मोरी ने, पर कुल ये है प्यो दादे जेविया पोता परवान। प्यो दादे जेविया पोता परवान दा मतलब दादा धन गुरु नानक साहब जी, पिता धन गुरु अंगद साहब जी, ते आप धन गुरु अमरदास जी नू पोता आख्या। पर पोते 25 साल उम्र दे विच गुरु अंगद साहब जी तो बड़े ने, इस गल दा याद रखियो। समा बतीत होया, गुरु अमरदास जी सारी उम्र व्यापार करते रहे ने ते अपने परिवार विच विचरे ने। इह ते सारा इतिहास दसदा है कि गुरु अमरदास जी बड़ी उम्र तक भी अपने परिवार को छड़ के बाहर नहीं गए। सारे कार्य उन्होंने पिंड दे विच परिवारां दे विच ते कारोबारां दे विच बतीत किया। समा जब उम्र 50-55 तो उत्ते हुई तो उन्होंने मन दे विच एक बारी ये अणियाला तीर वजिया कि जिस परिवार जिस कुटुंब दे विच मैं रह रहा, जिस परिवार दे विच अपने जीवन के कई साल बतीत कर ले, हो सकता है उम्र दा अद्धा पड़ा इत्थे बतीत कर लिया, पर सच तो यह है कि जिस परिवार दे विच मैं आ जा इस परिवार ने कल मेरे नाल नहीं निभना। और इसी गल नूं गुरु अमरदास जी ने बाणी विच आख्या कि ए मन प्यारिया तू सदा सच संभाले, ए कुटुंब तू जे देखदा चलै नाहीं तेरा नाले, साथ तेरा चलै नाहीं तिस नाल क्यों चित लाई है, ऐसा कम मूले ना कीचै जित अंत पछोताई है। ये उन्होंने मन के पैदा होया ख्याल, तो जब उम्र उन्हों की 50 के तकरीब हुई तो उन्होंने छमाई साल के दो बारी गंगा के इशनान की अंदर जुगत ते फुरना पैदा किया। ये सुन लो, कई बार साडा मन बेचैन हो जाता है हरिद्वार ज गंगा इशनान नू सुन के, पर जो उन्हों का पिछोकड़ जो इतिहास है धन गुरु अमरदास जी का, बाबा अमरदास जी का, इतों शुरू होंगे। जब मन विच ये ख्याल आया होएगा कि इस कुटुंब ने निभना नहीं नाल, तो निभना की है, निभना तो रब का नाम है ना। उन्होंने साल के दो बारी छमाई छमाई हरिद्वार गंगा इशनान की जुगत बनाई, तो एक महीना सफ़र करके तो गंगा दे विच चुब्बी ला के वह वापस परत दे। कई साल उन्होंने इस तरह किया, तो कई साल करन तो बाद एक दिन ऐसा आया, फिर दास बेनती करे कि समय तो पहला कदी भी वाहिगुरु पारब्रह्म परमेश्वर की बरकत ते बख्शिश नहीं वरतदी, साडे जीवन विच जे करतार भली करे ते ओ समा नियत लिखिया होएगा जिस समय च साडे अंदर पारब्रह्म परमेश्वर की स्वांती बूंद वरतनी है। समय तो पहला कदी नहीं वरत सकते, पर ये ना कहिए कि जे ओ समा ना आए तो फिर एदा की फायदा। पर जे ये है तो याद रखियो, जे अज गुरु परमेश्वर पारब्रह्म परमेश्वर की थां ते आ रहे हैं, गुरु द्वारे आ रहे हैं, तो एक दिन वह समा तां आएगा गुरु द्वारा होए सोझी। तो असी कहीए नहीं जी इमारतां ते धरती ते इक्को जी होंदी है, पर गुरु कहिंदे नहीं धरती कदी भी इक्को जी नहीं होंदी। संसार कहिंदा धरती इक्को जी है, ये भी तो इमारत है, रजौरी गार्डन च होर बेअंत इमारतां ने, पर गुरु के सिख का सिर जगत का सिर गुरु द्वारे अगे इसलिए झुकदा क्योंकि इत्थे बरकत वखरी है। दुनिया की होर जिन्नियां मर्जियां इमारतां देख लो, ये धरती दे उत्ते बरकत है, बख्शिश है। जो सुख सानू दरबार साहब जाके मिलता है, जो सुख सानू तख्तां ते जाके मिलता है, वो कोई गुरु का सिख आखेगा किसी के घर जाके मिलिया? इस करके उस धरती की बरकत है, बासरके की ऐसी बरकत रही, ध्यान दे विच जुड़े ने,
पर मन दे विच बासरके दी धरती तो ही यह ख्याल आया है कि रब वाले पासे इशनान वाले पासे तुरीए, पर इस इशनान वाले पासे तुरदियां जद ये पहुँचे ने हरिद्वार ते वापस तुरे ने एक साल दे विच उना दे दो चक्कर ने, ते एक ऐसा समा आया कि वापस मुड़दे हुए मोहाड़ पिंड है। मोहाड़ पिंड दे विच एक बहुत वड्डा पंडित है जिन्हों साड़ सती जात का ब्राह्मण आख्या गया। ब्राह्मणा विचों सब तो वड्डी जिहड़ी जात मनी गई है वह साड़ सती ब्राह्मण की मनी गई है। जद बाबा अमरदास महाराज जी उस पिंड दे विच आके रुकते ने तो पता लगता इत्थे साड़ सती ब्राह्मण की सराम बड़ी है, तो हरिद्वार तो वापस आए जिन्हें भी यात्रू ने इहदी सराम विचों भोजन प्रशादा छक के विश्राम करके फिर अपना अगला सफर करते हैं। बाबा अमरदास जी दे मन च आया बड़ी साल मैं हरिद्वार आया पर कदी इस ब्राह्मण की सराह ते नहीं रुकिया कि अज इत्थे सराह दे विच विश्राम करके प्रशादा छक के फिर घर नूं मूह करांगे। ये पहुँचे ने सराह दे बाहर एक रुख है, रुख दे थले बोड़ दे थले बाबा अमरदास जी लेटे ने ते पैर दे उत्ते गोडे उत्ते लत रख के जिवें कोई लेटदा उवें बाबा अमरदास जी ने विश्राम करना शुरू किया पए ने। ते ओ साड़ सती ब्राह्मण जद बाबा अमरदास जी दे पासे आके बैठा लागे आके बैठा उन्हें बाबा अमरदास जी दे पैर दे थले एक ऐसा पद्म चक्कर देखिया जिन्हों वेख के वो ब्राह्मण रुक ना सकिया, वो पंडित रुक ना सकिया। उन्हें बाबा अमरदास जी नू आख्या कि एक गल मैं तुहानू आखना चाहुंना, जे तुसी मनो जे तुसी सुनो तो हो सकदा दो विच्चों एक गल तुहाडे जीवन विच बिल्कुल सच होएगी। बाबा अमरदास जी उठ के बैठे ने, जीवन दे पड़ा दा अद्धा सफ़र उन्हां दा जिस तरह असी कहीए 50 तों उत्ते दी उम्र है, शरीर च तौले आने शुरू हो गए ने। उस उम्र दे विच जिस उम्र च असी कहिंदे आ कि अगला सफ़र नैनों नींद बह धन खीना भए केस दुधवानी रूदा कंठ शब्द नहीं उचरै अब क्या करह प्राणी। ते इत्थे जिक्र कीता कि राम राय होए बैद बनवारी, जे कोई जपाउण वाला फिर काली धौली साहिब सदा है, वो तो सदा ही जपा दिंदा भावें काली होए तो भावें धौली होए, उहदे अगे काली धौली का वस किसी का नहीं चलता। जे को चित करे जिदे चित अंदर ये ख्याल ये बचन ये तांग पैदा हो जाए कि मैं भी पार ब्रह्म परमेश्वर दे मार्ग ते तुरना, फिर भावें काली है ते भावें धौली है, जे चित अंदर ख्याल आ जाए ते प्रभु की नज़र जरूर आती है। बाबा अमरदास जी ने प्रणाम करके नमस्कार करके पूछा तुसा की आखना चाहते हो? कहिंदे मेरे जीवन की जिन्नी विद्या मेरी जिन्नी कमाई ते जिन्नी मेरी पढ़ाई है तुहाडे शरीर दे उत्ते ये पदम जिहड़ा पैर थले बनिया इनू वेख के मैं एक दो गल्लां विच्चों आखदा, जां तुसी चक्रवर्ती सम्राट बनना है ते जां दूजी गल तुसी उस पदवी दे मालक बनना है आउण वाले समय च जिस पदवी दे विच तुहानू वड्डे वड्डे चक्रवर्ती सम्राट भी आके झुकणगे नमस्कार करनगे। बाबा अमरदास जी एक बारी मुस्कुराए ने ये गल सुन के, पर उन्होंने पता जिहड़ा अगे पंडित ब्राह्मण बैठा है वह कोई आम अवस्था या पदवी का मालक नहीं, वह अपनी विद्या दे विच तनाड़ है ते साड़ सती जात दा है, इहदा मतलब विद्या इन्हां दी कुल ते जात दे विच आई है। ते बाबा अमरदास जी ने कहा कि केड़ी गल, कहिंदे जां तां चक्रवर्ती सम्राट ते जां कुछ ऐसे बणोगे कि वड्डे वड्डे चक्रवर्ती सम्राट पैरां च नमस्कार करनगे। बाबा अमरदास क्योंकि कईयां ने नाम दुर्गो लिखिया कईयां ने नाम दुर्गा लिखिया, बाबा अमरदास जी ने कहा पंडित दुर्गो मैं कुछ तुहानू दक्षिणा देना चाहुंना, तुसी जिहड़ी गल कीती है भावें सच होए ना होए पर ये गल किसी ने नहीं आखी, पर हाँ ये गल झूठी नहीं। जे गुरु ग्रंथ साहब जी की बाणी के दर्शन करो सवैये महल्ले तीजे दे पढ़ो फिर इस गल नूं पट साहिबाना ने दसिया, बारज कर दहने सिद्ध सनमुख मुख जोवै, धन गुरु अमरदास महाराज जी दे दहने हाथ सज्जे हाथ दे विच ऐसा पदम है जिहड़ा पदम हर किसी दे हाथ विच नहीं हुंदा।
ਇਹ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਬਾਣੀ ਹੈ। ਬਾਰਜ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਪਦਮ, ਐਸਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਐਸਾ ਚੱਕਰ, ਦਹਿਣੇ ਦਾ ਮਤਲਬ ਸੱਜੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ, ਅਤੇ ਉਸ ਪਦਮ ਕਰਕੇ ਸਿੱਧ ਸਨਮੁਖ ਮੁੱਖ ਜੋ ਹੈ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਦੇ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਐਸਾ ਸਮਾਂ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਜਿਸ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਿਧੀਆਂ ਸਿੱਧੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹ ਉੱਤੇ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋ ਕੇ ਉਡੀਕਣਗੀਆਂ ਕਿ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਮੁੱਖ ਤੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਕਰਨ ਅਤੇ ਅਸਮਾਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਧਰਤੀ ਤੱਕ ਉਹ ਗੱਲ ਸੱਚ ਕਰਕੇ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋਏਗੀ ਜਿਹੜੀ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਮੂੰਹ ਤੋਂ ਆਖ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਹ ਬਚਨ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਬਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਬਾਰਜ ਕਰ ਦਹਿਣੇ, ਦਹਿਣੇ ਹੱਥ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਸੀ ਬਰਕਤ ਹੈ, ਐਸੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਕਿਸੇ ਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਦੇਖੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਭੱਟ ਸਾਹਿਬਾਨ ਆਏ ਨੇ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਦੇ ਦਰ 'ਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੀਦਾਰ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਦੀਦਾਰ ਕੀਤੇ ਨੇ ਉਹ ਝੂਠੇ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੇ। ਬਾਰਜ ਕਰ ਦਹਿਣੇ ਸਿੱਧ ਸਨਮੁਖ ਮੁੱਖ ਜੋ ਹੈ ਰਿਧ ਬਸੈ ਬਾਵਾਂਗ, ਜੇ ਸਿੱਧ ਸਨਮੁਖ ਮੁੱਖ ਜੋ ਹੈ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਦੇ ਮੁਖ ਦੇ ਕੋਲ ਸਿੱਧੀਆਂ ਉਡੀਕਦੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਬਚਨ ਹੋਣ 'ਤੇ ਸੱਚ ਹੋਏ, ਕਿ ਬਚਨ ਹੁੰਦੇ ਸਾਰ ਉਹ ਗੱਲ ਸੱਚ ਹੋਏ, ਅਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਪੂਰਾ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਦਾ ਖੱਬਾ ਪਾਸਾ, ਇਸ ਖੱਬੇ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਰਿਧ ਬਸੈ ਬਾਵਾਂਗ, ਬਾਵਾਂਗ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਇਹ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਪਾਸਾ ਖੱਬਾ ਪਾਸਾ, ਰਿਧ ਬਸੈ ਬਾਵਾਂਗ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿਹੜੀ ਰਿਧ ਬਸਦੀ ਹੈ, ਕਹਿੰਦੇ ਜੋ ਤੀਨ ਲੋਕੰਤਰ ਮੂੰਹ ਹੈ, ਕਹਿੰਦੇ ਐਸੀ ਰਿਧੀ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਦੇ ਖੱਬੇ ਤਨ 'ਤੇ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਕਹੀਏ ਇਹ ਵੀ ਕੁਛ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਫਿਰ ਬਾਣੀ ਦਾ ਬਚਨ ਪੜ੍ਹ ਲਿਓ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਦੋ ਬਚਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਸਪਸ਼ਟ ਹੋਏਗੀ। ਸਿਰ ਮਸਤਕ ਰੱਖਿਆ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮੰ, ਹਸਤ ਕਾਇਆ ਰੱਖਿਆ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਹੈ, ਆਤਮ ਰੱਖਿਆ ਗੋਪਾਲ ਸਵਾਮੀ, ਧਨ ਚਰਨ ਰੱਖਿਆ ਜਗਦੀਸ਼ਰ ਹੈ। ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਸਦਾ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਕਿ ਜਿਸ ਉੱਤੇ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਹੋਏ, ਇਕੱਲਾ ਚੌਕਾਰ ਜਾਂ ਰਾਮਕਾਰ ਉਹਦੇ ਮਨ ਦੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਉਹਦੇ ਤਨ ਦੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਵੀ ਚੌਗਿਰਦ ਹਮਾਰਾ ਰਾਮਕਾਰ ਦੁੱਖ। ਇਹ ਗੱਲ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਦੇ ਜੀਵਨ 'ਚ ਵਰਤ ਗਈ ਹੈ ਜੇ ਭੱਟ ਸਾਹਿਬਾਨ ਜੀ ਨੇ ਆਖਿਆ, ਪਰ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਨਾ ਕੋਈ ਖਤਮ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਨਾ ਕੋਈ ਖਤਮ ਕਰੇਗਾ। ਜਦ ਇਹ ਗੱਲ ਸੁਣੀ ਕਿ ਐਸੀ ਅਵਸਥਾ ਵਰਤੇਗੀ, ਅਤੇ ਕਿਹਾ ਦੁਰਗੋ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਝ ਭੇਟਾ, ਕੁਝ ਸਤਿਕਾਰ, ਕੁਝ ਦਕਸ਼ਣਾ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਬਚਨ 'ਤੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਅੱਜ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਉਸ ਦਿਨ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਜਿਸ ਦਿਨ ਤੁਸੀਂ ਚੱਕਰਵਰਤੀ ਸਮਰਾਟ ਜਾਂ ਐਸੀ ਅਵਸਥਾ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚੇ ਜਿੱਥੇ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ 'ਤੇ ਦਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਵਹੀਰਾਂ ਕੱਟ ਕੇ ਚੱਕਰਵਰਤੀ ਸਮਰਾਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਮਸਕਾਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋਣਗੇ। ਪਰ ਇਹ ਅਵਸਥਾ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਰੁਕੀ, ਇੱਕ ਸਮਾਂ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਐਸਾ ਵਰਤਿਆ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਦੇ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਕਈ ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ, ਕਿ ਹਰੀਦੁਆਰ ਦੇ ਇਸ਼ਨਾਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਾਪਸ ਤੁਰੇ ਨੇ ਬਾਸਰ ਕੇ, ਅਤੇ ਰਸਤੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬ੍ਰਹਮਚਾਰੀ ਪੰਡਿਤ ਮਿਲਿਆ। ਕਈਆਂ ਨੇ ਇਹ ਬਚਨ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਡਾਕਟਰ ਗੰਡਾ ਸਿੰਘ ਹੈ, ਡਾਕਟਰ ਤਰਲੋਚਨ ਸਿੰਘ ਹੈ, ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਮਹਿਮਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼, ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਪੁਰਾਣਾ ਤਵਾਰੀਖ ਹੈ ਉਹ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਸ਼੍ਰੀ ਚੰਦ ਜੀ ਦਾ ਸ਼ਗਿਰਦ ਜਿਹੜਾ ਬ੍ਰਹਮਚਾਰੀ ਸੀ ਜਿਹਦਾ ਨਾਮ ਹਰ ਲਿਖਿਆ, ਇਹ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੂੰ ਰਸਤੇ 'ਚ ਮਿਲਿਆ, ਅਤੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਉਸੀ ਵੇਲੇ ਆਪਣੇ ਜੇਬ 'ਚੋਂ ਪੈਸੇ ਦਮੜੇ ਕੱਢ ਕੇ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਲੰਗਰ ਸੀ, ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਨੇ ਉਹਦੀ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ। ਕਈ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਇਹ ਪਿੰਡ ਬਾਸਰ ਕੇ ਆਇਆ, ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਖ ਵੱਖ ਰਾਵਾਂ ਨੇ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਲੈਣੀ ਹੈ ਜਿਸ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਕਿ ਚੋਟ ਸਹਾਰੈ ਸ਼ਬਦ ਕੀ ਤਾਸ ਗੁਰੂ ਮੈਂ ਦਾਸ, ਜਿਹੜਾ ਭਗਤ ਕਬੀਰ ਜੀ ਦਾ ਬਚਨ ਹੈ। ਭਗਤ ਕਬੀਰ ਜੀ ਨੇ ਇੱਕੋ ਗੱਲ ਕਹੀ ਹੈ, ਕਹਿੰਦੇ ਇਸ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਬਾਹਰੋਂ ਕੋਈ ਵਜਿਆ ਖੰਜਰ, ਬਾਹਰੋਂ ਕੋਈ ਵਜਿਆ ਬਰਛਾ ਅਤੇ ਕੋਈ ਸ਼ਸਤਰ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਬੰਦਾ ਆਪਣੇ ਤਨ 'ਤੇ ਜਰ ਜਾਏ ਅਤੇ ਉਹ ਸ਼ਸਤਰ, ਉਹ ਜ਼ਖਮ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਹੋ ਕੇ ਸੁੱਕ ਕੇ ਕਿ ਕੁਝ ਚਿਰਾਂ ਵਿੱਚ ਭਰ ਜਾਏ, ਪਰ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਬਾਹਰ ਦਾ ਰਗਿਆ ਹੋਇਆ ਫੱਟ ਭਰਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਫੱਟ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਵੱਜ ਜਾਏ ਜਿਹੜਾ ਬਚਨਾਂ ਦਾ ਹੋਏ, ਉਹ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਇੱਕ ਜਨਮ ਕਿ ਕਈ ਜਨਮ ਉਹ ਸਾਥ ਨਾ ਛੱਡੇ। ਕਿ ਬਚਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਸ਼ਸਤਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਬੜਾ ਡਾਢਾ ਹੁੰਦਾ। ਹੁਣ ਇਹ ਬਚਨ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ, ਸੈਲ ਸਹਾਰਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਚੋਟ ਸਹਾਰਾ ਸੈਲ ਕੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਸੈਲ ਕੀ ਹੈ, ਸੈਲ ਦਾ ਮਤਲਬ ਬਰਛਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਬੰਦਾ ਸੈਲ ਦੀ ਬਰਛੇ ਦੀ ਚੋਟ 'ਤੇ ਸਹਾਰ ਸਕਦਾ, ਕਿ ਹੋ ਸਕਦਾ ਜੇ ਚੋਟ ਲੱਗਿਆ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਸਵਾਸ ਵੀ ਨਿਕਲ ਜਾਣ,
पर असल दे विच कबीर साहब कहिंदे बाहरों जिहड़ा अपने पिंडे ते शस्त्रां दे वार जरदा मैं उहनूं कदी सूरमा नहीं आखदा, मेरे वस्ते तो वह सूरमा कि चोट सहारा शब्द की तास गुरु मैं दास, जिहड़ा गुरु दे शब्द की चोट अपने मन ते जर जाए वह मेरा गुरु है ते मैं उहदा दास। कहिंदे फिर ब्राह्मण, कबीर साहब कहिंदे ब्राह्मण गुरु है जगत का, भगतन का गुर नाहे, अर्ज उर्ज के पच मुआ चारे बेदै माहे। मेरे वास्ते गुरु तो वह है जिहड़े पार ब्रह्म परमेश्वर के शब्द की चोट जर जाए। हुण उस जिहड़ा व्यंगम सी, जिहड़ा ब्राह्मण ब्रह्मचारी साध सी, उन्हें प्रशादा छकना शुरू किया तो प्रशादा छकते छकते उन्हें धन गुरु अमरदास बाबा अमरदास जी के केसा वल देखिया, चेहरे चमड़ी वल वेख्या, चमड़ी क्योंकि जब उम्र के तकाजे नाल वेखिए तो उम्र के एक पड़ा च आ के चमड़ी का रंग भी बदल जाता है, उम्र के पड़ा च आ के कि जड़े इतने ब क्योंकि ये जिक्र किया कूंजा की जगह बगले आके बह जाते हैं। हुण कूंजा तो बगलिया का की फर्क है, कूंजा काले रंग दियां होंदियां ने ते बगले चिट्टे रंग दे होंदे ने। हुण जद वेख्या तो प्रशादा छकदे छकदे कहा कि तुसां ने सेवा कीती है, रब तुहाडे ते रहम करे, तुहाडियां यात्रावां तुहाडे तीर्थ स्नान भले होण, ये असानू दसो कि तुसां दा गुरु कौन है, किनू गुरु कीता है तुसीं। तो गुरु अमरदास जी इस गल नूं सुन के सोची पै गए, एक तो बुजुर्गी तो दूसरा गुरु, उम्र बुजुर्गी वाली है तो दूसरा सवाल जिहड़ा पै गया वह सवाल पै कि गुरु कौन है। इस साखी विच्चों जिहड़े दो बचन ने ना बड़े कीमती ने कि एक उम्र का पड़ा ऐसा है जिहड़ा पड़ा तकरीबन 60 साल की उम्र के लागे है, तो दूसरा सवाल जिहड़ा वो सवाल पैरां तो लैके सिर तक, सिर तो लैके पैरां तक हिलाउण वाला है, तुहाडा गुरु कौन है, तुसी गुरु किनू कीता, किनू अपना गुरु बनाया, किहदी परंपरा दे विच तुसी हो, किहदी सिखी तुसी कमा रहे हो, सिखी सेवकी दे तुसी किस घर दे चाकर हो। जद बाबा अमरदास जी ने यह बचन सुनिया कुछ चिर चुप होए तो फिर आखदे ने कि असां ने तो कोई गुरु नहीं कीता, साड़ा कोई गुरु नहीं। जद ये गल उस ब्रह्मचारी साध ने पंडित ने सुनी वो जिहड़ा निवाला मूँह विच पाउण लगा सी उत्थे ही छड़ दिता, उत्थे ही रख दिता ते कहा तौबा मेरे राम दी, तौबा मेरे रब दी कि मैं नगुरे दे हाथ तों भोजन दा निवावला लिया। ये जद बचन आख्या सच ये है कि चोट सहारा है शब्द की, ये वाली चोट सहारनी बड़ी मुश्किल है कि निगुरे का तो नाम भी बुरा होंदा है, तुसां ने गुरु नहीं कीता तो सारी उम्र अपने जीवन की बतीत करते, तुसी सच दसो तुहाडा गुरु, कहिंदे गुरु मैनू पता ही नहीं। तो उस ब्रह्मचारी साध ने आख्या गुरु तो बिना किसी का उधार नहीं होंदा, तो गुरु तो बिना किए हुए कार्य सारे निफल जाते हैं। ये बचन बाबा अमरदास जी के जीवन में ऐसा पलटा, ऐसा समा लैके आने वाला है जिस समय दे विच, जिस समय दे आया रहिंदी धरती तक दुनिया दे लोग आखणगे गुरु अमरदास परसिया सिद्ध साधक आसास है। इहदा मतलब कि यह समा ऐसा गुरु अमरदास जी दे जीवन दे विच बरकत लैके आएगा कि अज तो बाद वड्डे वड्डे सिद्ध जगी जती जोगी तपी भी गुरु अमरदास जी दे चरणां नूं परसण वास्ते वहीरां ते खड़े होके उड़ीकणगे। ये समा आया घर परते ने, पर सच ये है कि ये शब्द की चोट, ये बचना की चोट कि निगुरा, निगुरे का निवाला मैं छकिया हथों, पाप होया मेरे जीवन विच, मेरे जीवन विच कीता होया जप तप गया ते घर आके सुते नहीं। हुण जे बाणी दे विच बचन है मैं बिन गुर देखे नींद ना आवे, मेरे मन तन बेदन गुर बिरहा लगावे, हुण बिरहा अंदर खिच पैदा होई ते जिस तन च बिरहा भी ना पैदा होए, गुरु ग्रंथ साहब जी की बाणी कहिंदी ओ तन किस काम दा, बिरहा बिरहा आखिया बिरहा तू सुल्तान, फरीदा जित तन बिरहो ना उपजै सो तन जान, मसाण मसाण आखिया कि जिथे कोई नहीं जाता, जिथे कोई नहीं जाता। सतगुरु गुरु ग्रंथ साहब महाराज जी की बाणी का यह बचन जे असी कहीए नहीं जी गुरु तो बिना
गुरु ग्रंथ साहब जी दे विच तुसी रोज़ आसा की वार पढ़ते हो। आसा की वार की आरंभता ही इत्थों है। जे गुरु ना मिले तो हज़ारां लखां चंद्रमा ते सूरज जिन्ना भी चानण हो जाए गुरु तो बिना तेरे जीवन च सदा ही हनेरा। जे सौ चंदा उग वह सूरज चढ़े हज़ार एते चानण होंदिया गुरबिन गुरु तो बिना हनेरा। तो जे गुरु तो बिना हनेरा तो फिर जीवन महाराज कहिंदे है जिस तरह खेतां विच तिल दे सिट्टे जिन्हां अंदर दाणा नहीं उन्हां नूं किसान वढदा नहीं उन्हां नूं पशु डंगर अपने पैरां दे थले लताड़ देंदे है उन्हां नूं बालण वास्ते वढ लिया जांदा है। नानक गुरु ना चेतनी मन अपने सुचेत छुट्टे तिल बुआड़ ज्यों सुए अंदर खेत खेतै अंदर छुट्टियां कहो नानक सौ ना फलियां हैं फुलियां बपड़े भीतन विच सुआ। बारों बहुत कुछ होएगा बारों धन है दौलत है सुख साधन ने असी कही रब की बंदगी असी गुरु ते कीता नहीं। गुरु ग्रंथ साहब जी की बाणी दे विच ए प्रमाण है जे रब की बंदगी नहीं करते निगरे हो रब ने भोजन तां भी देना रब ने सुख साधन तां भी देने ने। जे गुरु गोबिंद सिंह साहब का बचन चेते करो महाराज जी कहिंदे दीनन की प्रतपाल करै नित संत उबार गनीमन गारै पछ पशु नग नाग नरादप सर्व समय सबको प्रतपारै पोखत है जल मैं थल मैं पल मैं कल के नहीं कर्म विचार है। तू बंदगी कीती ना कीती ए नहीं कर्म विचार दा दीन दयाल दयानिध दोखन देखत है पर देत ना हार है उन्हें देना है। पर जे बाहर दे सुख भी होण बाहर दी दौलत बाहर दी संपत्ति हर तरह दा पसारा होए पर गुरु ग्रंथ साहब जी दी बाणी कहिंदी जिवें तिल दा दाणा अंदर ना होए ना सिट्टे दे ते उदी कोई कीमत नहीं होंदी वह सड़िया होंदा अंदरों। इवें जे अंदर गुरु का हुक्म नहीं गुरु का बचन नहीं निगुरे हाँ गुरु के शब्द के हुक्म नहीं कमाया अंदरों असी सड़े हुए हैं। इनू क्या कि नानक गुरु ना चेतनी मन अपने सुचेत छुट्टे तिल बुआड़ ज्यों सुए अंदर खेत खेतै अंदर छुट्टिया कहो नानक सौ ना फलियां फुलियां बपड़े पी तन विच सुआ अंदर सुआ। हुण ये बचन सुन नहीं देंदा। एक दिन ऐसा आया रात सारी बाबा अमरदास नहीं सुते बासरके दी धरती है सांझा परिवार है सारे नाल रहिंदे ने ते सके भरा दा जिहड़ा पुत्र है उहदा विआह होया है ते उहदे घर जिहड़ी धी आई है उस धी दा नां है अमरू ते उह धन गुरु अंगद साहब महाराज जी दे घरों आई है गुरु सपुत्री है। हाँ अजे सवेर पौ फुटाला नहीं होया पर पहला पैर चढ़ गया है ते उह बीबी पहला झाड़ू मारदी है घर दे वेड़े विच ते गुरु अमरदास बाबा अमरदास जी ये सुनदिया कि कोई उठ गया है ते जे कोई उठ गया ते तू सुत्ता होया की करदा तू भी उठ। हुण बाणी विच ये जिक्र है उठ फरीदा उजू साज सुबह निवाज गुजार। ये जिक्र इसलिए किया कि जेड़ा सिर रब की बंदगी विच समय सिर ना चुके उस सिर का करना की है असी जेड़ा शरीर रब की बंदगी दे विच नहीं जुड़ता गुरु तो बिना वह वैसे ही इस जीवन विच निफल है। जद झाड़ू ला के ते मदाणी रिड़कण लगी है बीबी अमरो बाटी दे विच दुध पा के ते नाल पाई है मदाणी ते जद ओ मदाणी रिड़कदे ऐसे बचन ऐसे कलाम पढ़ रही है जेडे कलाम धन गुरु अमरदास बाबा अमरदास जी दे कन्नी पए ने ते उठ के ओ सुनदे ने ते ओ बचन ने रे चित चेतस की ना बाबरिया हर बिसरत तेरे गुण गलिया। ये बचन बार बार कन्नी पैंदे है रे चित चेतस की ना बाबरिया रे बावरे मन क्यों रब नू विछोड़ा पाई रखिया है त्यों क्यों गुरु तो दूर है केड़े कारणा करके गुरु तो बेमुख होया होया निगुरा बनिया होया रे चित चेतस की ना बावरिया ये बावरे मनुख क्यों नहीं चेते करदा जे नहीं चेते करेगा हर बिसरत तेरे गुण गले जाली रैन जाल दिन हुआ जेती करी फाही तेती। ये सूल बाबा अमरदास जी दे मन विच लगे दिन भी सारे बतीत होए गुरु तो बिना
जाली रहन ते जे रात भी बतीत हुई ये रातां भी सड़ गईयां ते ये दिन भी सड़ गए। जिवें सड़ी भुजी हुई चीज़ किसे काम नहीं आउंदी ना उवें ये बाणी दे बचन कन्नी पए कि निगुरे का है नाम बुरा वाली अवस्था कि गुरु दे सिमरन तो बिना जिन्हें दिन ते रात लंघे जाली रहन जाल दिन हुआ ये दिन भी लंघ गए सड़ गए रातां भी सड़ गईयां जेथी कड़ी फाही तेती जिन्हियां घड़ियां लंघियां इन्हां सारियां घड़ियां ने माया का मोह ही पैरां दे विच पाया इन्हां सारियां घड़ियां ने गुरु तो विछड़न दे ही सारे बंधन पाए। तो फिर महाराज जी का यह बचन धन गुरु अंगद साहब जी का जद कन्नी पिया ना गुरु नानक साहब जी का बीबी अमरो जी की रसना तो पावन रसना तो यह रसना सी बीबी अमरो जी की धन गुरु अंगद साहब जी की सपुत्री मधाणी रिड़कते रिड़कते क्योंकि कल्ली मधाणी बाहर दी नहीं ये मधाणी जेबा ते मन दी भी रिड़की है बीबी अमरो ने भांडा धोए तो बैस धूप देवो तौ दूदे को जावो दूध करम फुन सुरत समायन होए निराश जमावो जपो ता एको नामा। ये गल याद रखियो क्योंकि ये गल मन विच आ गई गुरु अमरदास जी दे कि कुटुंब पुत्र स्नेह साथी जिन्हें मर्जी परिवारों विच कट्ठे होइए बैठिए पर सच्ची ये है कि इन्हें नाल नहीं निभना कि ए मन प्यारिया तू सदा सच संभाले ए कुटुंब तू जे देखदा चलै नाही तो फिर नाल किन्ने निभना जेहे मात पिता सुत मीत ना भाई मन ऊहां नाम तेरा संग सहाय। उस बरकत ने जाना जिहड़ी बरकत किसी होर तो नहीं मिल सकती वह गुरु तो मिलेगी। असी कहीए जी गुरु तो बिना याद रख लियो जिन्हें मर्जी वड्डे हो जाइए जिहड़ी बख्शिश गुरु तो मिलनी है वह तुहानू जीवन विच किसी होर तो नहीं मिल सकती। गुरु तो बिना पार ब्रह्म परमेश्वर दे दीदार ते उस रंगी आनंदमयी नाम का सुख नहीं मिल सकता जिहड़ा सुख इस सुर नर मुन जन अमृत खोज दे सो अमृत गुर ते पाया पाया अमृत गुर कृपा कीनी सच्चा मन वसाया जी जंत सब तुध उपाए एक वेख परसन आया। कोई विरला आउंदा इस दर ते कोई विरला आउंदा है तो जेड़ा आउंदा गुरु अमरदास जी कहिंदे भगतां की चाल निराली ये बचन कन्नी पए हर बिसरत तेरे गुण गलिया ये बचन कन्नी पए कि जेड़ा ये तन है काया आरण गुरु तो बिना एक सिख दा शरीर भट्ठी दी दियाई है। सुनो काया आरण मन विच लोहा पंच अगन तित लाग रही जे गुरु तो बेमुख हो गए फिर ये काया काया नहीं ये काया भट्ठी है। तो तुहानू पता है भट्ठी सदा ही सड़दी रहिंदी है ते तपदी रहिंदी है। गुरु तो बिना जिन्ना मर्जी असी जीवन दा पसारा पसार लीए गुरु तो बिना गुरु नू चेते बिना जिन्ना मर्जी असी बार दे कारज करी जाइए पर महाराज कहिंदे मैं जानदा तेरा तन अंदरों भट्ठी दी तरह सड़ रहा है किछ ना बुझै किछ ना सूझै दुनिया गूजी पाहे साईं मेरा चंगा कीता नहीं तां हम भी दज्जा आहे। ये अग सब दे अंदर है मैं जानिया दुख मुझको फरीदा मैं जानिया दुख मुझको दुख सबाया जग उच्चै चढ़ के देखिया तां कर कर इहा अग काया आरण मन विच लोहा कहिंदे काया भट्ठी दी तरह है सिमरन तो बिना ते मन लोहे दी तरह है मन बिल्कुल सख्त ते क्रुक्त मन लोहे दी तरह ते याद रखियो जे लोहा पिया रह जाए ना ते मनूर जंगाल के एहो जा निखित हो जांदा है ते लोहार दी दुकान विच भी लै जाओ ना कि इस लोहे दा वह कहिंदा परां कर सुट इनू परां ये कितने मेरी दुकान च ना आ जाए जे ये बाकी लोहे नाल रख दिता तो बाकी लोहे नूं भी ये जंगाला कर देगा इनू लै जा बार ये लोहा मन जंगालिया गया काया आरण मन विच लोहा पंच अगन तित लाग रही कहिंदे बार दे लोहार दी हट्टी दे विच इक्को ही अग बलदी है पर बंदिया गुरु तो बिना तेरी तन भट्ठी दे विच पंज रूपां दियां अग बल रहियां ने काम क्रोध लोभ मोह अहंकार पंच अगन तित लाग रही कोयले पाप पड़े तिस ऊपर
ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਪੂਰਬਲੇ ਕਰਮਾਂ ਦੇ ਤੂੰ ਪਾਪ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਨੇ ਨਾ, ਉਹਦੇ ਲੱਦ ਲੱਦ ਕੇ ਕੋਇਲੇ ਉਸ ਅੱਗ ਵਿੱਚ ਪੈ ਰਹੇ ਨੇ। ਕੋਇਲੇ ਆਗ ਪੜੇ ਤਿਸ ਉੱਪਰ ਮਨ ਜਲਿਆ, ਸੰਨੀ ਚਿੰਤ ਭਈ। ਅਤੇ ਚਿੰਤਾ ਦੀ ਸੰਨੀ ਜਿਹੜੀ ਲੁਹਾਰ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜੇ ਲੋਹੇ ਦਾ ਇੱਕ ਪਾਸਾ ਸੜ ਗਿਆ ਹੋਏ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਪਲਟ ਕੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਕਰ ਦਿੰਦਾ। ਅਤੇ ਤੂੰ ਸੋਚਦਾ ਨਹੀਂ ਜੀ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਬਾਹਰੋਂ ਸੁਖੀ ਹਾਂ ਭਾਵੇਂ ਮੈਂ ਅੰਦਰੋਂ ਸੜਦਾ ਰਹਾਂ, ਕਿਹਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਣਾ। ਯਾਦ ਰੱਖੀਂ, ਚਿੰਤਾ ਦੀ ਸੰਨੀ ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ ਐਸੀ ਹੈ, ਅੱਜ ਤੂੰ ਬਾਹਰੋਂ ਸੁਖੀ ਹੈ ਅਤੇ ਅੰਦਰੋਂ ਸੜ ਰਿਹਾ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ। ਇਸ ਚਿੰਤਾ ਦੀ ਸੰਨੀ ਨੇ ਐਸਾ ਪਲਟਾ ਮਾਰਨਾ, ਅੰਦਰੋਂ ਵੀ ਸੜਿਆ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਬਾਹਰੋਂ ਵੀ ਸੜਿਆ ਹੋਇਆ ਜਗਤ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ। ਕਿੰਨਾ ਚਿਰ ਲੁਕਾ ਲਏਗਾ? ਮਨ ਜਲਿਆ ਸੰਨੀ ਚਿੰਤ ਭਈ। ਪਰ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਸੜਿਆ ਹੋਇਆ ਮਨ, ਫਿਰ ਇੰਨੀ ਉਮਰ ਲੰਘ ਗਈ, ਕਾਲੀ ਜਿਨਾ ਜਿੰਨੀ ਨਾ ਰਾਵਿਆ ਧੌਲੀ ਰਾਵੈ ਕੋਏ, ਜੇ ਕਾਲੀ ਨਹੀਂ ਰਾਵਿਆ ਹੁਣ ਕੌਣ ਰਾਵੇਗਾ? ਅਤੇ ਬੀਬੀ ਅਮਰੋ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਉਮਰ ਲੰਘ ਗਈ, ਇਹ ਕਿਹਦਾ ਕਲਾਮ ਪੜਿਆ? ਕਹਿੰਦੇ ਪਿਤਾ ਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਸਾਹਿਬ ਦਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਹੁਣ ਕੁਝ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਨਿਗੁਰੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਤੀਤ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਹੁਣ ਕੁਝ ਸਵਰ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਅਤੇ ਬੀਬੀ ਅਮਰੋ ਨੇ ਅੱਗੋਂ ਗਾਇਆ, ਭਇਆ ਮਨੂਰ ਕੰਚਨ ਫਿਰ ਹੋਵੈ, ਜੇ ਗੁਰ ਮਿਲੈ ਤਿਨੇਹਾ। ਇਹ ਸੜਿਆ ਹੋਇਆ ਮਨ ਲੋਹਾ ਵੀ ਕੰਚਨ ਵਰਗਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਜੇ ਗੁਰੂ ਸੱਚਾ ਮਿਲ ਜਾਏ। ਕਿੱਡੀ ਵੱਡੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ! ਗੁਰਬਿਨ ਘੋਰ ਅੰਧਾਰ, ਗੁਰੂ ਬਿਨ ਸਮਝ ਨਾ ਆਵੇ, ਇਹ ਵਾਲੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ। ਜੇ ਗੁਰੂ ਮਿਲ ਜਾਏ ਤਾਂ ਫਿਰ ਜਾਮ ਗੁਰੂ ਹੋਏ ਵੱਲ ਧਨੈ ਕਿਆ ਗਾਰਵ ਕੀਜੈ, ਜਾਮ ਗੁਰੂ ਹੋਏ ਵੱਲ ਲਖ ਬਾਹੇ ਕਿਆ ਕੀਜੈ, ਜਾਮ ਗੁਰੂ ਹੋਏ ਵੱਲ ਗਿਆਨ ਅਰ ਧਿਆਨ ਅਨੰਤ। ਪਰ ਇਹ ਬਖਸ਼ਿਸ਼, ਇਹ ਰੱਬ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਹੋਈ। ਭਇਆ ਮਨੂਰ ਕੰਚਨ ਫਿਰ ਹੋਵੈ, ਜੇ ਗੁਰ ਮਿਲੈ ਤਿਨੇਹਾ। ਏਕ ਨਾਮ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਉਹ ਦੇਵੈ, ਤੋ ਨਾਨਕ ਤ੍ਰਿਸ਼ਟਸ ਦੇਹਾ। ਇਹ ਦੇ ਉਸ ਦਿਨ ਰੱਜ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਅਮਰ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਾਇਆ, ਇਹ ਕਾਇਆ ਥਿਰ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜਿਸ ਦਿਨ ਨਿਗਰੇ ਤੋਂ ਇਹ ਸਿੱਖ ਗੁਰੂ ਵਾਲਾ ਹੋ ਜਾਏ। ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਵਾਲਾ ਹੋਣ ਦੀ ਇੱਕੋ ਹੀ ਜੁਗਤ ਹੈ, ਜਪੋ ਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਜਪੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਸਾਰੇ ਜਪੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਦੀਵਾਨਾਂ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਇਹ ਵਿਚਾਰਾਂਗੇ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਇਹ ਸਿਮਰਨ ਸਹਾਈ, ਕਿਵੇਂ ਨਾਲ ਨਿਭਦਾ। ਅੱਜ ਇਹ ਵਿਚਾਰਿਆ ਕਿ ਗੁਰੂ ਵਾਲੇ ਬਣਾਂਗੇ ਅਤੇ ਤਾਂ ਇਹ ਦਾਤ ਮਿਲੇਗੀ ਸਿਮਰਨ ਦੀ, ਅਤੇ ਜੇ ਇਹ ਦਾਤ ਮਿਲ ਜਾਏਗੀ ਫਿਰ ਗੁਰੂ ਕਾ ਸਿੱਖ ਇਹ ਬਚਨ ਸਦਾ ਹੀ ਚੇਤੇ ਕਰੇਗਾ, ਹਰ ਜਸ ਰੇ ਮਨਾ ਗਾਏ ਲੈ ਜੋ ਸੰਗੀ ਹੈ ਤੇਰਾ। ਜੋ ਸੰਗੀ ਹੈ ਉਹਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ। ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਦੇ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਦਿਹਾੜੇ ਦੀਆਂ ਬੇਅੰਤ ਬੇਅੰਤ ਮੁਬਾਰਕਾਂ। ਇਹ ਵਿਚਾਰਾਂ ਦੀ ਲੜੀ ਭੱਟਾਂ ਦੇ ਸਵੀਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕੁਝ ਦਿਨ ਅਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਤੋਰਾਂਗੇ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਦੇ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਪੁਰਬ ਦੀਆਂ। ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਭੱਟਾਂ ਦੇ ਸਵਈਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੁਝ ਸਵਈਏ ਹੋਰ ਆਧਾਰ ਲੈ ਕੇ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਦੀ ਉਸਤਤ ਅਤੇ ਸੋਭਾ ਆਖਾਂਗੇ। ਇਸ ਸਵਈਏ ਦੀ ਹਜੇ ਸਮਾਪਤੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਕਿ ਭਲੋ ਪੁਹਾਰ ਤੇਜੋ ਤਨਾ ਨਿਰਪਤ ਨਾਥ ਨਾਨਕ ਬਰ, ਇਹਦੀ ਵਿਚਾਰ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ। ਗੱਜ ਕੇ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਓ, ਆਖੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਰਾਮ ਕਲੀ ਮਹਿਲਾ ਤੀਜਾ, ਆਨੰਦ ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਪ੍ਰਸਾਦ ਆਨੰਦ ਪਿਆ ਮੇਰੀ ਮਾਏ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਮੈਂ ਪਾਇਆ ਪਾਇਆ ਸਹਿਜ ਸੇਤੀ ਮਨ ਬਜੀਆਂ ਵਧਾਈਆਂ, ਰਾਵ ਰਤਨ ਪਰਿਵਾਰ ਪਰੀਆਂ ਸ਼ਬਦ ਗਾਮਣ ਆਈਆਂ, ਸ਼ਬਦੋ ਤਗਾਵੋ ਹਰੀ ਕੇਰਾ ਮਨ ਜਿਨੀ ਵਸਾਇਆ, ਨਾਨਕ ਆਨੰਦ ਹੋਆ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮੈਂ ਪਾਇਆ। ਏ
मन मेरिया तू सदा रू हर नाले हर नाल रहो तू मन मेरे दुख सब विसारना अंगीकारो करे तेरा कारज सब सवारना सबना गल्ला समरथ स्वामी सो क्या मनो विसारे कह नानक मन मेरे सदा रू हर नाले साचे साहेबा क्या नहीं घर तेरा करता तेरा सब किछ है जिस देह सो पावे सदा सिफत सलाह तेरी नाम मन वसावे नाम जिनका मन वसया बाजे शब्द कन्हेरे कह नानक सच्चे साहिब क्या नहीं घर तेरा सच्चा नाम मेरा आधारो साच नाम आधार मेरा जिन भुखा सब गवाइया शान सुख मन वसया जिन इच्छा सब पुजाइया सदा कुर्बान कीता गुरु बिटो जिस दिया ए बड़िया कह नानक सुनो संतोष शब्द रो प्यारो साचा नाम मेरा आधारो वाजे पन शब्द घर सुभागै घर सुभागै शब्द वाजे कला जित कर धारिया पंच दूत दवस कीते काल कंटक मारिया तुर कर्म पाया तुद जिन कौ से नाम हर कै लागे कह नानक तह सुख हुआ तित कर अनहद वाजे आनंद सुनो बुढ़पागियो सगल मनोरथ पूरे बार ब्रह्म प्रपाया उतरे सगल विसूरे दुख रोग संताप उतरे सुनी सच्ची बाणी संत साजन पए सरसे पूरे गुरते जानी सुनते पुनीत कहते पवित सतगुर रहे पर पूरे बिनमंत नान गुर चरण लागे बाजे अनहद तुरे सलो पवन गुरु पाणी पिता माता धरत महत दिवस रात तोय दाई दाया खेलै सगल जगत चंगियाईयां बुरियाईयां वाचै धर्म हजूर करमी आपो अपनी के नेड़ै के दूर जिनी नाम ते आए आ गए मुसकत काल नानक ते मुख उजले कीती छुटी ना जिनी नाम ते आए आ गए मुसकत काल नानक ते मुख उजले कीती छुटी नाल वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह तू ठाकर तुम